आज मैं आपके लिए TP-Link का 300 Mbps हाई गेन वायरलेस USB एडेप्टर का अनबॉक्सिंग एंड क्विक लुक दिखाने जा रहा हूँ, जिसका मॉडल नंबर है TLWN822N। हेलो फ्रेंड्स, आई एम देव, यू आर वाचिंग माय चैनल टेक्निकल देव। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, मेरे हाथ में है TP-Link का 300 Mbps हाई गेन वायरलेस USB एडेप्टर। ओके, तो इसका हाईलाइट स्पेसिफिकेशन क्या क्या है आप यहाँ पे देख लीजिए। हाई स्पीड, डुअल एक्सटर्नल एंटीनाज, 1 बटन सिक्योरिटी सेटअप। ओके, तो यहाँ पे देखिए 3 इयर्स आपको ये वारंटी देता है TP-Link। और यहाँ पे देखिए विंडोज 10 कंपैटिबल, विंडोज 8। ओके, विंडोज एक्सपीरियंस तो चलेगा ही। और यहाँ पे है लिखा हुआ है 300 Mbps 2.4 GHz। ओके, WPS बटन। मॉडल नंबर है TLWN822N। ठीक है, तो बैग में देखते हैं। यहाँ पे बैग में फीचर्स एंड बेनिफिट्स क्या क्या है आप यहाँ पे देख लीजिए। 300 Mbps वायरलेस स्पीड, आइडियल फॉर वीडियो स्ट्रीमिंग, ऑनलाइन गेमिंग, इंटरनेट कॉल्स। Dual external antennas deliver enhanced performance, soft AP function, 1.5 मीटर USB केबल इसके साथ आपको मिलेगा। ओके, यहाँ पे प्राइस देखिए 1999, लेकिन आपको 1500 के अंदर ऑनलाइन में मिल जाएगा। ठीक है, तो चलिए इसे मैं फटाफट खोल लेता हूँ। देखिए यहाँ पे क्या क्या मिल रहा है। टेक्निकल सपोर्ट के लिए छोटा सा एक मैनुअल है। ठीक है, उसके बाद आपको यहाँ पे मिल रहा है TP-Link क्विक इंस्टॉलेशन गाइड। ओके, इसे मैं साइड में रख देता हूँ। आपको यहाँ पे डिस्क भी मिल जाएगा, TP-Link का ड्राइवर डिस्क। और ये है आपका डिवाइस TP-Link। ओके, इसके साथ आपको यहाँ पे मिल रहा है एक डेटा केबल। इसे मैं साइड कर देता हूं। देखिए TP-Link, यहाँ पे ग्रीन कलर का एक प्लास्टिक है, इसके अंदर एक LED है। अब जब कंप्यूटर के साथ इसे कनेक्ट करेंगे तो यहाँ पे एक LED फ्लैश करेगा। ओके, यहाँ पे देखिए एक्सटर्नल एंटीना है, जो आप इस तरह से इसे खोल सकते हैं। ओके, यहाँ पे 4 रबर का स्ट्रैप दिया हुआ है। यह है आपका केबल। केबल का लेंथ तो बहुत बड़ा ही है। ओके, देख पा रहे हैं 1.5 मीटर का ये केबल है। ठीक है, तो आपको जस्ट इसे केबल को इस तरह इसे प्लग करना होगा। USB पोर्ट में आपको ये प्लग इन करना होगा। देन अब यहाँ पे ड्राइवर डिस्क देख पा रहे हैं। ड्राइवर डिस्क को आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा। अगर आप विंडोज 7 या फिर विंडोज 10 यूज़ करते हैं तो ड्राइवर डिस्क का ज़रूरत भी नहीं पड़ेगा, क्योंकि ऑटोमेटिक ड्राइवर इंस्टॉल हो जाएगा आपके कंप्यूटर में। ओके, सो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आए। अगर पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक एंड शेयर कीजिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।